अरे दोस्तों ये लड़का यहाँ पे बैठ के पानी पी रहा था। अचानक से ऐसा क्या हुआ आप लोग देखे हुए तो हैरान हो जाओ। ये लड़का जैसे घर जाने के लिए खड़ा हो जाता है, अचानक से बोतल से पानी गिरते लगता है। यहाँ पे ये लड़का देख रहा था भाई साहब पानी गिरते गिरते यहाँ पे कितना सारा पानी जम गया। ये लड़का अपनी पॉकेट से टिश्यू पेपर के निकाल के यहाँ पे मैं पानी को सुखाने की कोशिश कर रहा था। एक लड़का घर से बाहर निकलता हुआ पे चिप्स की पैकेट लिख रही है। चिप्स की पैकेट जैसे इस आदमी के पास फेंक दिया तो ऐसा क्या हो गया आप लोग भी देखे तो हैरान हो जाओ। तब तक धीरे धीरे पानी बहुत ही ऊपर चले गया था, मतलब एक मानुष के ऊपर चले गया था। ये पे जैसे ये लड़का चिप्स की पैकेट फाड़ लेती, उसके बाद चिप्स को खाने की स्टार्ट कर देते। चिप्स खाने के बाद ये पे झाड़ लगती है। उसकी पैकेट से एक पाइप निकाल लेते, उस पाइप को खाने ये मतलब पानी खाना स्टार्ट कर दिया। जैसे सुर सुर करके पानी खा रहा था, मतलब सारा नदी का पानी सुखा दिया था ये लड़का। धीरे धीरे सारा पानी खाने के बाद यहाँ पे आप लोग देखो भाई साहब मतलब पूरा पानी खा लिया ये लड़का। यहाँ पे पूरा एक भी बूंद नहीं छेरा पानी का। ये लड़का सोच रहा था भाई साहब मेरे साथ